Lose it, yes. बस रखना है, बॉडी ढीला। आई एम संगीता हियर, शी इज़ माई पेशेंट। जब मेरे पास आए थे उनको बहुत ज़्यादा पेन था, क्रॉनिक पेन था, और आज मैंने आई थिंक उनको 4th सिटिंग दिया है, तीसरा ख़त्म हुआ है, आज उनका 4th सिटिंग है। मैडम कैसा लग रहा था आपको? बहुत पेन हो रहा था पीछे, उठ भी नहीं सकती थी, दर्द बहुत हो रहा था। कैसे पता चला आपको इधर के बारे में? फेसबुक और यूट्यूब में देख के आई हुई। अच्छा, हाँ। तो आप सेटिस्फेक्शन है आपको ये ट्रीटमेंट? पहले दिन से अच्छा होगा, दूसरे दिन से और भी अच्छा। તમે સેટિસ્ફેક્શન છે ને તમને? સંતોષ છે આ ટ્રીટમેન્ટથી? बहुत